So this is the machine design syllabus for the GATE 2021. This is the syllabus for the technical preparation as per the GATE syllabus, GATE 2021. So all subject syllabus is available here, engineering mechanics, mechanics of materials, and at last it is machine design. So in the syllabus you are seeing that the important points are design for the static and dynamic loading. First point is static and dynamic loading. So static load and dynamic load. चलिए define करिए जरा कोई भी चीज़ है ना, क्या difference है दोनों में? आदित्य राज define करें, है ना, कि कोई भी define करें जो कर सकता है. What is the difference between the static loading or dynamic loading or static load or dynamic load? Static load is a load which does not change its magnitude and direction with respect end, to end point of application. No, which does not change its magnitude and direction with respect to time. Load means force. Force की दो characteristic हैं आपके पास, एक magnitude है, एक direction. है ना? When the load is not changing its magnitude also and direction also with respect to time, then it is a static load condition. Dynamic static load condition को यदि आप graph के respect में देखना चाहें, तो आप इस तरह से इसका graph दिखा सकते हैं. Suppose on x-axis you are taking time t. Time is increasing from let it is starting from 0 second, 1 second, 2 second, like in this way. And let this is the force value 100 newton, 200 newton. In this way, let this is 1000 newton. Okay. Now, if the load is 1000 newton at initial point and it is continuously 1000 newton, so you will get a horizontal straight line. At 1 second, the load is also 1000. 2 second, the load is also 1000. So the magnitude of the load is not changing. Load is always 1000 with respect to time. If such type of situation is there, then that load is known as static load. ठीक है? अब आपने failure theories पढ़ी हैं, है ना? इसमें अभी आगे भी आ जाएगा. Failure theories तो बहुत important chapter है ना? Failure theories, है ना? मशीन विज्ञान के syllabus में भी है. तो ये failure theories static load पर apply होती है. ना, we apply these failure theories, है ना? कौन-कौन सी failure theories हैं? Generally हम नाम ले लें तो maximum principal stress theory पढ़ा है आपने, हल्का-हल्का ही touch देंगे. Maximum principal stress theory, maximum shear stress theory, है ना? MPST maximum principal stress theory, maximum shear stress theory, है ना? Maximum principal strain theory, maximum distortion energy theory, maximum strain energy theory. Five theories you have studied. Na, ye, some type part you have also studied in your strength of material. So, dynamic load, you can define dynamic load that dynamic load is a load which changes its magnitude and direction with respect to time. Clear? So, for dynamic loads, which theories we apply? Hum kaun-kaun si theory ka use karte hain? For the design of the machine element or design of a mechanical system, if the load is of dynamic nature, then we use many theories like SN diagram. We use SN diagram. We use Gerber parabola, Gerber theory, or Soderbergh. ये सब नाम आपको याद आ रहे होंगे. Soderbergh theory we can apply for the dynamic loading and Goodman criteria. Goodman criteria. थोड़ा सा मैंने touch दे दिया है static loading और dynamic loading. अभी detail में समझेंगे, साथ में numericals भी solve करते चले जाएंगे as per GATE pattern. Failure theories, five types of failure theories होती हैं, ठीक है? अभी failure theories पे पूरा एक अलग से बात करेंगे, बहुत important topic है. Fatigue strength, है ना, वही डायनेमिक लोडिंग के लिए. एंड द एसएन डायग्राम,
ये भी डायनेमिक लोडिंग के में ही यूज होता है. प्रिंसिपल्स ऑफ द डिजाइन ऑफ द मशीन एलिमेंट, ये इंट्रोडक्टरी पार्ट है मशीन डिजाइन का ना. तो आपने वो बहुत सारे फ्लो चार्ट स्कीम पढ़ी होंगे कि सबसे पहले क्या करना पड़ता है ना. तो डिजाइन में आप देखते हैं सबसे पहले क्या चीज आती है. मैं थोड़ा सा इरेजर ले लूं, चलिए हम ऊपर कर लेते हैं. एक बार हम सिलेबस देख लेते हैं फिर हम बोर्ड पर चलेंगे यहां से, है ना. सो प्रिंसिपल ऑफ द डिजाइन ऑफ द मशीन एलिमेंट, उसके बाद आपका बोल्टेड जॉइंट, रिवेटेड जॉइंट, है ना, वेल्डेड जॉइंट, शाफ्ट, गियर्स, गियर्स रोलिंग एंड स्लाइडिंग कॉन्टेक्ट बेयरिंग, यही सब सिलेबस था हमारा मशीन डिजाइन वन और टू में, है ना. प्रिंसिपल्स ऑफ द डिजाइन मशीन एलिमेंट सच एज बोल्टेड, रिवेटेड, वेल्डेड जॉइंट, शाफ्ट, गियर्स, रोलिंग एंड स्लाइडिंग कॉन्टेक्ट बेयरिंग, ब्रेक्स एंड क्लच, क्लचेस एंड स्प्रिंग्स, है ना. ये सिलेबस नहीं था हमारे उसमें, ब्रेक्स एंड क्लचेस, करेक्ट. ब्रेक्स एंड क्लचेस एंड स्प्रिंग्स तो हमने पढ़ा हुआ है. तो चलिए ये थोड़ा सा एक जनरल आइडिया अबाउट दिस सिलेबस. अब मैं इस फाइल को फिलहाल यहाँ से क्लोज कर रहा हूँ. क्लोज करने के बाद मैं आपको फिलहाल शेयर कर रहा हूँ, एक बोर्ड शेयर कर रहा हूँ पहले आपको, है. लेट आई एम शेयरिंग द बोर्ड. Board is visible to all of you. So we are starting our preparation for GATE 2021. ठीक है, थोड़ा सा बात करेंगे आज हम. सबसे पहले बात करते हैं, थोड़ी सी इंट्रोडक्टरी बात कर लेते हैं ना. तो मशीन डिजाइन को हल्का सा पहले जो है मशीन डिजाइन को हमें सिलेबस ये पता रहना चाहिए मशीन डिजाइन है क्या. तो मशीन डिजाइन को आप डिफाइन कर सकते हैं, इट इज द यूज ऑफ साइंटिफिक प्रिंसिपल्स, इट इज द यूज ऑफ साइंटिफिक प्रिंसिपल्स, टेक्निकल इंफॉर्मेशन, टेक्निकल इंफॉर्मेशन and the imagination, and the imagination, scientific principles, technical information and the imagination in the description of a mechanical system, in the description of a machine or a mechanical system, of a machine or a mechanical system to perform its function, to perform its function with maximum economy and efficiency. ये आपको पता रहना चाहिए, है ना. मशीन डिजाइन का मतलब क्या है, हम साइंटिफिक प्रिंसिपल्स का यूज कर रहे हैं. साइंटिफिक प्रिंसिपल में बहुत सारे प्रिंसिपल आ जाएंगे आपके, है ना, न्यूटन फर्स्ट लॉ, न्यूटन सेकंड लॉ, लामीज थ्योरम, है ना, बॉयल्स बॉयल्स लॉ, चार्ल्स लॉ, पाइथागोरस, अपोलोनियस थ्योरम, सो मेनी थ्योरम्स, चाहे वो किसी भी सब्जेक्ट के हों, है ना, मटेरियल साइंस के हों, मैकेनिक्स के हों, सॉन्ग के हों, मैथमेटिक्स के हों, केमिस्ट्री के हों, व्हाटएवर, ऑल साइंटिफिक प्रिंसिपल्स एंड टेक्निकल इंफॉर्मेशन. जो भी आपको टेक्निकल इंफॉर्मेशन नीड के फॉर्म में आपको मिल रही है, एंड योर इमेजिनेशन इन द डिस्क्रिप्शन ऑफ ए मशीन और ए मैकेनिकल सिस्टम to perform its function, na, to perform function with maximum economy, means uska it should be economic and it should be efficient. Something the definition, ठीक है. इसके बाद में हम थोड़ी सी बात करेंगे, हल्की सी इंट्रोडक्टरी, मशीन डिजाइन के स्टेप्स, ठीक है. उससे पहले थोड़ा सा डिफाइन बात कर लेते हैं, मशीन एलिमेंट क्या है. तो एनी part of the machine, machine element का मतलब है any part of the machine which is having relative motion with respect to other parts, then this is known as machine element. So design of the machine element and design of the whole machine,
है ना, द होल मशीन कैन बी ए पार्ट ऑफ सो मेनी मशीन एलिमेंट. सो लेट दिस इज एलिमेंट वन ई वन, एलिमेंट टू ई टू, एलिमेंट थ्री ई थ्री. सपोज ये मैकेनिकल सिस्टम इज कंसर्निंग विद द थ्री एलिमेंट्स, असेंबलीज ऑफ द थ्री एलिमेंट्स, देन वी विल डिजाइन ई वन फर्स्ट. सो देर विल बी अ सर्टेन प्रोसीजर फॉर द ई वन, देन वी विल डिजाइन ई टू, देर विल बी सर्टेन प्रोसीजर फॉर ई टू, एंड सिमिलरली फॉर ई थ्री. देन वी विल कंबाइन ऑल दीज थ्री, we will assemble all these three, then the whole mechanical system will be ready for its function. So if we are designing a machine element, then there is certain procedure, so there is a flow chart. So for that purpose, I am stop sharing here. I am sharing another file, that is PPT. So that, yeah, all is the PPT visible to all of you? तो मैं जरा सा फुल और कर देता हूँ. ओके, तो अभी मैं इसको जरा सा फुल और करता हूँ. स्लाइड शो फुल. सो मशीन डिजाइन गेट 2021, दिस इज द सिलेबस दैट वी हैव ऑलरेडी स्टडीड. ना सिलेबस हम देख ही चुके हैं, यही सिलेबस अभी हमने स्टडी किया था. स्टैटिक लोडिंग, फेलर थ्योरीज, एसएन डायग्राम मशीन एलिमेंट, बोल्टेड, रिवेटेड, वेल्डेड, है ना, ब्रेक्स, क्लच, स्प्रिंग्स, बेयरिंग्स. दिस इज द सिलेबस फॉर गेट 2021. ठीक है, ये डेफिनेशन हो गया. ये पीपीटी मैं आपको शेयर कर दूंगा ग्रुप पर, ना, सो दैट यू कैन रेफर दिस पीपीटी. ना दीज आर द डिजाइन पैरामीटर्स, है ना, सेफ्टी इज वेरी इंपॉर्टेंट पैरामीटर. वट एवर वी आर डिजाइनिंग दैट शुड बी सेफ. सो सेफ्टी, it should safe, it should be economic, na, low budget, it should have as per the need. If the our budget is 20,000 rupees, then it should work its function within 20,000 rupees. It should be designed within that much of amount only. And reliability means it is the probability that a particular mechanical system will be available for its function for the predefined period of time. ना, जब भी हम कोई प्रोडक्ट डिजाइन करते हैं तो उसका एक टाइम डिसाइड करते हैं, उसकी लाइफ होती है ना. तो सपोज हमने कोई प्रोडक्ट डिजाइन किया एंड द लाइफ इज लेट टू इयर्स, तो रिलायबिलिटी का मतलब है दैट मैकेनिकल सिस्टम विल बी अवेलेबल फॉर इट्स फंक्शन फॉर ए पीरियड ऑफ टू इयर्स, है ना. तो इफ इट इज अवेलेबल देन रिलायबिलिटी इज हाई, एंड इफ इट इज नॉट अवेलेबल देन रिलायबिलिटी इज जीरो, एंड इफ इट इज 50% अवेलेबल एंड समटाइम्स इट इज अवेलेबल समटाइम्स इट इज नॉट अवेलेबल देन द रिलायबिलिटी इज 50%. In this way, you can understand that. So it is basically the probability. Reliability is the probability that a particular mechanical component will be available for its function for the predefined period of time. Predefined मतलब अभी मैंने 2 years fix कर दिया है. It may be 3 years or whatever is the life of the product. Okay. Aesthetics. Aesthetics means suppose there are 3 products available in the market. That this is the product number one, P1. This is product 2, this is product 3. Okay. The products are of same nature and the cost of the products is almost same. The cost teeno ka barabar hai. Budget is same, cost is same, their functions are also similar. Then as a customer, which product you will purchase? So you will go for, in that case, you will go for that product which is appealing to your eyes. Customer will go that is appealing to the eyes of the customer. So for the appealing of the eyes, there are so many things like color variant. Suppose a particular color is available in the this company product, then customer will go for this company because that color suits him. Yeah, function is same, cost is same. Only that color is appealing to the eyes of the customer. So it increases aesthetics, increases the sellability of the product. And it is not giving any input to the function of the product, but it is giving the increasing the sellability of the product. And if the product is sellable, design product is sellable, then revenue will come. Now revenue is also important. So aesthetic means the things which are appealing to the eyes of the customer. And for car body, and or the mobile, suppose the body is of type streamlined shape. These are some examples. And for the
aesthetics. Ergonomics means there is a relation between the man and the machine. So man interact with the machine. Man is interacting in the machine, है ना? Human और machine की interrelationship को बताता है. Suppose there is a driver, है ना? He is driving for more than 14 hours a day, है ना? More than 14 hours in a day, he is sitting at the driver seat for the 14 hours continuously. So the seat should be designed in such a manner so that it suits with the anatomy, physiological and psychological phenomena of the human. So, हमें driver की seat को इस तरह का shape देना चाहिए so that it should provide comfort to the driver for a long time. So, this type of work comes under the ergonomics. Suppose there is a boiler. On that boiler, there is a pressure gauge, and the pressure gauge is the markings are there. So, markings should not be so dense. It should be visible to the operator because he has to check the pressure each and every time. So, ये markings कुछ इस तरह के होने चाहिए कि वो pressures को बार-बार check कर सके और उसके according से valves की opening को adjust कर सके, है ना? मान लो real estate के point of view से जाएं, suppose there is a building. In buildings, the architecture is designing the windows, etc. And the height of the windows is a parameter. So the height of the window is very high, so it is not ergonomically fit. So, so many things are under the ergonomics. Height of the product, and the markings of the product. It should not be so dense. It should be readable. And anatomy, psychological phenomena, these all comes under the ergonomics. So these are some design parameters. Selection of the material, this is also an important part in the design. So four important parameters: availability. We are selecting a material, then it should be available in the market. It should be easily available in the market. If it is not available, then it is not of any use. Its cost should be as minimum as possible. Its mechanical properties should be sufficient as per our requirement. Under mechanical properties, you can consider so many. Like its tensile strength, its hardness, its wear resistance, you know, so many properties can be discussed under this case. Manufacturing considerations, there are so many joining methods, so many forming methods, you know, welding, casting, forging. So under our element should be manufacturable. Element should be manufacturable. Suppose there is a requirement of welding. And the material we have chosen, it is not weldable, it is non-ferrous. Then that material is also of no use, है ना? Because production में जाकर के production वहाँ पर रुकने वाला है. So selection of the material is very important, and these are the four main parameters which are to be considered before selection of the material: availability, cost, mechanical properties, and manufacturing considerations. ठीक है, machine element, anything which is having relative motion with the other element is called machine element. Example is, you can consider rolling contact bearing. Rolling contact bearing has many parts. It is having inner race, outer race, cage, rolling elements. These are the basic requirements for a machine element. Our machine element should have of good strength, or you can say sufficient strength. Its rigidity should be very good, wear resistance. And it should have minimum dimension. If the dimension is minimum, then its volume is minimum. And volume is minimum means its mass is minimum. Mass is minimum means weight is minimum. And weight is minimum means cost is minimum. So minimum dimension ultimate goes to the minimum cost. And that is the main important parameter. Minimum weight, manufacturability, safety, we have discussed. Conformance to standards. There are so many standards like ISO, International Standard Organization. There is some Indian standard, Bureau of Indian Standard, some countries are using German standards. So whatever standards we are using, our product, our design should follow these standards. Reliability, we have discussed. Maintainability means it is again a probability. Reliability is also the probability. Maintainability is also the probability. So maintainability is the probability that a particular mechanical system will be particular mechanical system can be repaired, hai na, if it is having some problem. Maan lijiye achanak koi system kaam karna band kar deta hai, there is some problem.
देन इट शुड बी मेंटेनेबल, है ना, उसकी मेंटेनेंस हो सके, देन इट शुड बी मेंटेनेबल विद इन ए स्पेसिफाइड पीरियड ऑफ टाइम, है ना। आपने देखा होगा कंपनीज गारंटी देती हैं, है ना, वो कहती हैं कोई भी प्रोडक्ट में प्रॉब्लम आएगी हम रिप्लेस करेंगे, है ना, हम रिप्लेस करेंगे, या वो टाइम डिसाइड करती हैं वी विल रिप्लेस विद इन 24 आवर्स, है ना, सो दैट प्रोडक्ट इज मेंटेनेबल विद इन 24 आवर्स, है ना, सो मेंटेनेबिलिटी इज आल्सो इंपॉर्टेंट पैरामीटर। मिनिमम लाइफ साइकिल कॉस्ट ये तो होना ही चाहिए रॉ मटेरियल से लेकर के फॉर द लास्ट पॉइंट, है ना, रॉ मटेरियल मैन्युफैक्चरिंग और आपका शिपिंग लॉजिस्टिक पार्ट डिस्ट्रीब्यूशन, सो एवरी कॉस्ट ऑफ द नेटवर्क, है ना, रॉ मटेरियल से स्टार्ट होके लिंक, है ना, रॉ मटेरियल से मैन्युफैक्चरर पे जाएगा, मैन्युफैक्चरर से बाद में प्रोडक्ट कहाँ जाता है, वेयर हाउसेस में जाता है, वेयर हाउसेस के बाद में प्रोडक्ट कहाँ जाता है, डिस्ट्रीब्यूटर्स के पास जाता है, डिस्ट्रीब्यूटर्स के बाद में प्रोडक्ट डीलर्स के पास जाता है, और डीलर के बाद प्रोडक्ट कस्टमर पे पहुंचता है, सो इन एवरी लिंक देयर इज सम कॉस्ट इन्वॉल्व्ड एट एवरी नोड एंड एवरी लिंक, है ना, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट इज आल्सो इन्वॉल्व्ड, पैकिंग कॉस्ट, डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट, मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट, प्रोडक्शन कॉस्ट, रॉ मटेरियल कॉस्ट, ऑल कॉस्ट इंक्लूडिंग ऑल कॉस्ट, मिनिमम लाइफ साइकिल कॉस्ट शुड बी, दिस इज द रिक्वायरमेंट, दिस इज ए फ्लो चार्ट, है ना, how you will design a machine element. So, sir, first of all, you have to specify the function of the element, what is the need of the element. Na, need kahan se milti hai aapko? Need milti hai aapko company mein, yada aap kisi company mein kaam kar rahe hain, to aapko marketing department se need milti hai. Because marketing department people are in touch with the customers. Marketing people kya rehte hain? Customer ke saath touch rehte hain. Touch rehta hai. They are in touch with the customer. So they know what the customer is, what problem the customer is facing, what customer wants, what innovation customer wants, what is the new product demands for the customer. So they having some idea of the need of the customers, when the design engineer meet with the marketing people, then he gets some idea about the need of the function of the product. And on the basis of that need, he determines the force, he does the force analysis, he selects the suitable material. Then he select the suitable failure theories out of those five, if it is a static load, and out of those three or four Gerber, Soderberg, if it is a dynamic load. And if the static load, then failure theories, principal stress, etc. He will select one of them according to the criteria. Otherwise, it is a dynamic load, then he will select from Soderberg, Gerber, and other things. So failure mode will be selected. Then the dimensions will be calculated. Dimensions will be modified at the critical structures, critical cross sections. Then at last, the working drawing of the element should be prepared. And so working drawing can be prepared by the, you are having PROE for that, you are having AutoCAD, many softwares, and CATIA, with the help of this, you can use the working drawing. So this is general design procedure for a machine element. कभी कभी gate में questions आ जाते हैं series के ऊपर, है ना, तो सपोज हमें कभी कभी बनाना है, सपोज मान लीजिए मुझे कोई शाफ्ट डिजाइन करना है ना, शाफ्ट की आरपीएम डिसाइड करनी है, तो मैं क्या करूंगा, मुझे मेरे पास कोई रेंज है मान लीजिए, है ना, तो उस रेंज के अंदर अभी शुरुआत में क्या होता है, कंपनी का जो बजट है वो इतना ज्यादा नहीं होता, तो बहुत सारी वेराइटीज पे नहीं जा सकती, है ना, तो डिजाइन के पॉइंट ऑफ व्यू से सीरीज बनी हुई है, देयर इज R5 सीरीज, R5 सीरीज, और ये सारी की सारी सीरीज ज्योमेट्रिक सीरीज है, ये क्या है, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन है, तो ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन आप जानते हैं, फर्स्ट एलिमेंट इज ए, देन नेक्स्ट इज AR, देन AR स्क्वायर एंड सो ऑन, सो इट इज AR टू द पावर n-1, इट इज द nth एलिमेंट, सो वी कंसीडर लेट दिस इज द लास्ट एलिमेंट, दिस इज द फर्स्ट एलिमेंट, है ना, सो R इज द कॉमन रेशियो, व्हाट R इज नोन एज कॉमन रेशियो, ठीक है, ये दिस इज द GP, this is the GP, and what is the summation of the GP, anyone from you, is GP ka summation kya hoga bataiye koi bhi, AR square AR to the power n minus 1, what is the summation of this GP, koi bhi, kitne participant hai mere sath is waqt, A into What is the summation? Please tell. A into R to the power n minus 1.
डिवाइडेड बाय a अपॉन 1 माइनस r ओ सॉरी नहीं नहीं a बाय 1 माइनस r तो इनफिनिट से जितना होता है ना a ar ar स्क्वायर और ये इनफिनिट तक जा रही है ना, तो इनफिनिट तक का जो समेशन है वो आप बता रहे हैं a अपॉन 1 माइनस r है ना, r इज लेस देन 1 ये भी कंडीशन है उसके साथ। और यहाँ पर a into r to the power n minus 1 divided by r minus 1 this is the summation of the n terms of the gene। माइक्रोफोन ऑफ कर लीजिए। r so r 5 n minus 1 हाँ divided by r minus 1 r minus 1 yes this is r right minus 1. R minus 1 yes denominator is r minus 1. So R5 is the geometric series in which the first element है ना, let the अब हमारा question देखिए, find out the numbers of the R5 basic series from 1 to 10. So this is the first number, this is the last number. So this is the first term, this is the last term. समझ जाइए अपने आप। So first term is 1. So I can say first term is A equal to 1. And last term is 10. So last term is AR to the power N minus 1. है ना? तो R5 सीरीज में अब हम इस कॉमन रेशियो की जगह पे एक नया टर्म यूज करते हैं और उस टर्म का नाम है सीरीज फैक्टर। क्या नाम है उसका? सीरीज फैक्टर। सीरीज फैक्टर इज 5। तो R5 सीरीज के लिए जो सीरीज फैक्टर है दैट इज 10 टू द पावर 1 बाय 5। सो सीरीज फैक्टर इज 10 टू द पावर 1 बाय 5। सो इफ द फर्स्ट एलिमेंट इज 1 देन द नेक्स्ट एलिमेंट इज 1 * 10 टू द पावर 1 बाय 5। अनदर एलिमेंट इज 1 into 10 to the power 2 by 5, then 10 to the power 3 by 5, 10 to the power 4 by 5, 10 to the power 5 by 5 means 1. So last element is 10. So our element are, first is 1, second is 10 to the power 1 by 5, 10 to the power 2 by 5, 3 by 5, 4 by 5. So question is, R5 basic series ke hisab se 1 se 10 ke beech mein kya kya elements honge? So you can simply find in this way. इस तरह से आप निकाल सकते हैं। इस क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? कोई प्रॉब्लम नहीं है ना? तो मैं जरा सा इसका इंक्रीज कर देता हूं। तो अभी मैंने आपको ये बताया है कि R5 सीरीज का जो सीरीज फैक्टर होता है वो होता है 10 टू द पावर 1 बाई 5। R10 सीरीज का सीरीज फैक्टर होता है 10 टू द पावर 1 बाई 10। Similarly for R20, 10 to the power 1 by 20. Yaad rakhiye, if it is 10, then the power is 1 by 10. If it is 5, the power is 1 by 5. Base is always 10. Base is always 10. R30 is 10 to the power 1 by 30 in this way. R40, 10 to the power 1 by 40. R80, is tarah se series hai. So har series ka ek series factor hai. Theek hai, ab ek question karte hain. Find out the numbers of the R20 by 4. ठीक है, अब R20 तो समझ में आता है कि इसका सीरीज फैक्टर क्या होगा, 1 by 2, 10 to the power 1 by 20 होगा, तो ये 5 हो गया। लेकिन क्या लिखा हुआ है, 20 oblique 4, तो oblique 4 का मतलब है every fourth element, every fourth element, every fourth element, so every fourth element then the final series factor will be 10 to the power 1 by 20 whole power 4. So the series factor is ultimately 10 to the power 1 by 5. ठीक है, तो देखिए series factor first question में भी 10 to the power 1 by 5 है। अभी जो हमने question किया यहाँ पर series factor क्या है, 1 by 5 है। और R 20 by 4 में यदि हम every fourth element करें तो वो 10 to the power 1 by 5 को ही represent कर रहा है। ठीक है, तो अब इसमें हम कैसे निकाल सकते हैं, R first element is 100, so A equal to 100, last element is 1000. So I can say A5 to the power N minus 1 is 1000, है ना? और I की वैल्यू पता है कितनी है, 10 to the power 1 by 5 है, तो आप मल्टीप्लाई करते जाइए, तो फर्स्ट एलिमेंट इज 100, नेक्स्ट एलिमेंट इज 100 into 10 to the power 1 by 5, then 100 into 10 to the power 2 by 5, then 100 into 10 to the power 3 by 5, 100 into 10 to the power 4 by 5, then 100 into 10 means 1000. कितने एलिमेंट हुए, 1 2 3 4 5 6। इफ यू आर वर्किंग ऑन आर फाइव सीरीज देन द टोटल नंबर ऑफ द एलिमेंट्स विल बी 6। इफ यू आर वर्किंग ऑन द आर 10 सीरीज देन टोटल एलिमेंट विल बी 11। इफ यू आर वर्किंग ऑन आर 80 सीरीज देन टोटल एलिमेंट विल बी 81। बेसिक नॉलेज
भी हमने हल्के से सीरीज के ऊपर दो किए हैं। अब जरा सा इसको बढ़िए, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। A manufacturer is interested in starting a business with five different models. Initially, he is starting his business with five different models of the tractors. And the range is given 7.5 to 75. Range is given. So this is the first element and this is the last element, or you can say it is the nth element. It is the first element, it is the nth element. So first element is 7.5, dot, dot, dot. The last element is 75. First element means A, the last element means A into 5 to the power n minus 1, where 5 is the series factor. So specify power capacities of the models. There is an expansion plan to further increase the number of the models. There is an expansion plan. Initially the budget is low, so company is going with 5 models only. Pehle wo 5 models pe ja rahi hai company. Lekin baad mein company apne plan ko kya kar rahi hai? Expansion kar rahi hai. And it is going to 9 models, you know, 5 to 9 for 9 models pe move kar rahi of the farmers. So specify the power capacities of the additional models. So jab bhi hum koi expansion karte hain, to maan lijiye ki hum sabse pehle R5 pe kaam kar rahe hain, suppose to R5 pe case mein humko kitne models milne wale hain? 6 models milne wale hain, hai na. Jab hum expansion karenge to suppose hum R5 se R10 ki taraf ja rahe hain, to R10 mein humko kitne models milne wale hain? 11 models milne wale hain. तो 6 मॉडल्स हमारे पास पहले से थे, तो हम ये चाहेंगे कि हमारे पास 5 मॉडल और ऐड हो जाएं, सो दैट द टोटल मॉडल इज 11, है ना. ऐसा ना हो कि एकदम से नए 11 मॉडल आ जाएं और पुराने 6 मॉडल हमारे ऑब्सोलीट हो जाएं. हमारे पुराने 6 मॉडल एग्जिस्ट करें और नए 5 मॉडल आ जाएं. इस तरह के प्लान जब हम करते हैं, देन इट इज ए नाइस एक्सपेंशन प्लान, है ना. उसमें हमारे रिसोर्सेज कम यूटिलाइज होते हैं. तो इस तरह के प्लांट्स को एक्सपेंशन करने के लिए ही इस तरह की सीरीजेस बनाई हुई हैं, R5, R10. पहले आपका बजट कम है, देन यू वर्क फॉर R5, गो फॉर 6 मॉडल्स. देन यू एक्सपांस योर प्लान R10, गो फॉर 11 मॉडल्स. द 6 मॉडल्स विल बी पार्ट ऑफ दीज 11. देन अगेन एक्सपांड फॉर R20, देन यू हैव 21 मॉडल्स, है ना. अनदर 10 मॉडल्स, इनिशियल 11 मॉडल्स विल बी द पार्ट ऑफ दीज 21 मॉडल्स, है ना. दिस इज द क्राइटेरिया. So specify the power capacities of the additional model. तो बताइए क्या यहाँ पे आपको कोई series factor given है question में? बताइए क्या कोई series factor given है? Series factor is not given in the question, है ना. तो हमें कुछ पता नहीं चलेगा कि R5 है कि R10 है. तो इस केस में हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम series factor को find करने की कोशिश करेंगे. We will go for, okay, what is the series factor in this case? So how many models are there in a starting? R5, है ना? Five models. Five models means आप ये कह सकते हैं, it is a R4 series, है ना? मैंने बताया ना, एक extra model मिलता है. If you are going for R4 series, then number of the models will be 5. जैसे R10 के केस में number of the models कितने मिलते हैं आपको? 11 मिलते हैं, है ना? एक extra मिलता है. अब यहाँ पे हमको 5 models चाहिए, it means हमारा series factor कितना है? 4. R4 है ना. R4 means 10 to the power 1 by 4 is the series factor, है ना. मान लीजिए हम इस लॉजिक पे भी ना जाएं, तब हम ऐसे भी इसको निकाल सकते हैं. देखिए लास्ट टर्म is A into 5 to the power n minus 1. What is the value of A? A is 7.5. तो A की जगह पर मैं 7.5 put कर रहा हूँ. 5 is unknown to me. N is the number of the models. So number of the models is 5. Initially the number of the model is 5. So I am using 5 minus 1. Equal to last term is given, it is 75. ठीक है, 7.5 से 75 को कट किया तो 10 हो गया. So 5 to the power 4 is 10. So 5 equal to 10 to the power 1 by 4. 5 equal to 10 to the power 1 by 4. So this is our series factor. So now we are in the position. Let the first model is 7.5. Next model is 7.5 into 5. 5 means 10 to the power 1 by 4. जो भी value आएगी. The next model is 7.5 into 10 to the power 2 by 4. 2 by 4 or you can say half. You know, 2 by 4 you can say half. So let this is half, 2 by 4. Then 7.5, 10 to the power 3 by 4. Then 7.5, 10 to the power 4 by 4. Then 7.5. In this way, you know. So 4 by 4 means 1. So last value up to 75 mil jayegi, 7.5 into 10.
ठीक है, ये पांच मॉडल तक की बात हुई, अब कंपनी किसमें जा रही है, नाइन मॉडल्स की तरफ जा रही है। तो मैं जरा सा अब इसको वो कर देता हूँ, इराइज कर देता हूँ, थिंक को खत्म करता हूँ। तो देखिए मैंने अभी तक आपको क्या बताया इस क्वेश्चन में कि सबसे पहले हम पांच मॉडल पे काम कर रहे हैं, तो हमारी सीरीज कौन सी हो गई, आर फोर हो गई, हमारा सीरीज फैक्टर हो गया 10^1/4 और हमारे मॉडल्स हो गए पहला 7.5, दूसरा 7.5 × 10^1/4, फिर 7.5 × 10^2/4, देन 7.5 × 10^3/4, देन 7.5 × 10^4/4 मीन 75 लास्ट टर्म। तो ये कितने टर्म हो गए, 1, 2, 3, 4, 5, है ना, 5 मॉडल्स। कंपनी क्या चाह रही थी, 5 मॉडल चाह रही थी, हमने 5 मॉडल बना के दे दिए एज पर दी ज्योमेट्री। नाउ कंपनी वांट्स इट्स एक्सपेंशन प्लान, सो इट इज गोइंग फॉर 9, हाउ मेनी मॉडल्स, 9 मॉडल्स। 9 मॉडल्स मींस द न्यू सीरीज फैक्टर, द न्यू सीरीज फैक्टर विल बी 5 = 10^1/8, सो न्यू सीरीज फैक्टर इज 10^ R8 सीरीज, 9 मॉडल्स मींस R8, सो सीरीज फैक्टर इज 10/8, सो आवर मॉडल्स विल बी, फर्स्ट मॉडल इज 7.5, नेक्स्ट मॉडल इज 7.5 × 10^1/8, then 7.5 × 10^2/8, then 7.5 × 10^3/8, है ना, and so on, and the last term will be 75। तो ये आपको कितने मॉडल्स मिलने वाले हैं, 9 मॉडल्स मिलने वाले हैं। ठीक है, अब आप ये चेक कर ले कर सकते हैं कि जो पहले वाले 5 मॉडल थे और अब जो लेटेस्ट 9 मॉडल्स हैं, क्या वो पुराने वाले 5 मॉडल इस 9 मॉडल्स का पार्ट हैं, पुराने वाले मॉडल्स इन 9 मॉडल्स का पार्ट है। तो आप ये देख सकते हैं 10^1/4, इस वाले मॉडल को देखिए और इस वाले मॉडल को देखिए, 2/8 मींस 1/4, सो 7.5 × 10^1/4 एंड इट इज आल्सो 7.5 × 10^1/4, सो दीज आर सिमिलर मॉडल्स, दीज आर सिमिलर मॉडल्स। एंड इसी तरह से 4/8 आएगा, है ना, 10 7, नेक्स्ट टर्म विल बी 7.5 × 10^4/8, and this 4/8, this term and this term are again similar, so आप ये पाएंगे कि पुराने वाले सभी मॉडल्स, है ना, पुराने वाले पांचों मॉडल इन नए वाले 9 मॉडल के अंदर इंक्लूडेड हैं, समाहित हैं। सो दिस इज ए नाइस एक्सपेंशन प्लान, और ऐसे एक्सपेंशन प्लान करने के लिए आपको सीरीज का यूज करना पड़ता है, और ये सीरीज जो है आपको फ्रेंच इंजीनियर ने आपको प्रोवाइड की थी ऑन द बेसिस ऑफ जीपी। तो कितना टाइम है अभी हमारे पास, 10:46, अभी हमारे पास 10 मिनट है ना, अभी तक कोई डाउट हो तो प्लीज पूछें। और अभी आपके सामने फिर एक क्वेश्चन है, आज डिस्कस कर रहा हूँ सीरीज को, फिर अगली बार आप नई टॉपिक पर ही बातचीत होंगी। इट इज रिक्वायर्ड टू स्टैंडर्डाइज 11 शाफ्ट फ्रॉम 100 to 1000, है ना, अब 11 शाफ्ट हैं, तो जरा बताइए कितना सीरीज फैक्टर हुआ, अब तो बोलना शुरू करो, 11 शाफ्ट 10^1/10, वेरी गुड, है ना, एक कम कर दीजिए, 5 = 10^1/10, बस इसको बड़े आराम से कर जाओगे आप, है ना, 100 × 10^1/10, 10^2/10, 10^3/10 एंड सो ऑन, इस तरह से आप मॉडल्स निकाल सकते हैं। गुड, चलिए आगे बढ़ते हैं, फाइंड आउट द नंबर्स ऑफ द R10 बेसिक सीरीज फ्रॉम 1 to 10, तो पहला इसको बड़े आराम से कर लोगे, इसका सीरीज फैक्टर क्या होगा, R10 दिया हुआ है, डायरेक्ट दिया हुआ है, तो सीरीज फैक्टर इज डायरेक्टली गिवन, सो 5 = 10^1/10 इज द सीरीज फैक्टर। नाउ फर्स्ट टर्म इज 1, तो सेकंड टर्म इज 1 × 10^1/10, 10^2/10, 3/10, 4/10 एंड सो ऑन। ठीक है, ये क्वेश्चन बड़ा आसान है, कर सकते हैं। अब इसको बताइए, फाइंड आउट द नंबर ऑफ R20/3, इसका सीरीज फैक्टर क्या होगा, बोलिए, व्हाट विल बी द सीरीज फैक्टर फॉर दिस सीरीज R20/3। यदि सिर्फ R20 होता तो 5 की वैल्यू होती 10^1/20, लेकिन ये R20/3 है, इसका मतलब एवरी थर्ड एलिमेंट 3/20, हाँ, देन इट विल बी 10^1/20 द होल पावर 3, सो इट इज 10^3/20। तो इसके हिसाब से अब आप इसे कर सकते हैं, फर्स्ट एलिमेंट इज 200, नेक्स्ट एलिमेंट इज 200 × 10^3/20, देन 200 × 10^6/20, 9/20, 12/20 एंड सो ऑन, इस तरह से आप इसे इंक्रीज कर सकते हैं। अब देखिए ये क्वेश्चन है,
अब ये तो आप लोग सजेस्ट करिए कैसे करेंगे. इट इज रिक्वायर्ड टू स्टैंडर्डाइज लोड कैरिंग कैपेसिटीज ऑफ द डंपर्स इन द मैन्युफैक्चरिंग यूनिट. द मैक्सिमम एंड मिनिमम कैपेसिटीज ऑफ सच डंपर्स आर 40 and 630. देखो ये मिनिमम ये मैक्सिमम, तो ये हो गया फर्स्ट टर्म, ये हो गया लास्ट टर्म. ठीक है, तो 40 आपके पास अवेलेबल है फर्स्ट टर्म, लास्ट टर्म आपके पास ये अवेलेबल है. लास्ट टर्म की डेफिनेशन क्या होती है, a5 टू द पावर n माइनस 1 इक्वल टू 630. a की वैल्यू गिवन है कितनी 40, यू कैन यूज 40 i टू द पावर n माइनस 1. अब कितने डंपर्स चाहिए हमें बताइए. द कंपनी इज इंटरेस्टेड इन डेवलपिंग 7 मॉडल्स, सो यू कैन से 5 7 1 n equal to 7, 7 models means n equal to 7. So 7 minus 1 equal to 630. और जब आप इसे solve करेंगे तो आपको मिलेगा 5 to the power 6 h 63 divided by 4. So from here you can find the 5. है ना, जरूरी नहीं है कि 5 हमेशा 10 की power के form में होगा. है ना, वो एक general suggestion है कि आप इस तरह से ले सकते हैं. But लेकिन question की language देखिए, तो यहाँ पर भले ही 7 models लिखा हुआ है, लेकिन इसका ये जरूरी नहीं है कि R6 ही होगा. Not necessary, है ना. तो आप इस पे ध्यान दीजिए कि फर्स्ट टर्म क्या है और लास्ट टर्म क्या है. यदि फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म है ना, लास्ट टर्म और फर्स्ट टर्म का रेशियो, लास्ट टर्म डिवाइड बाई फर्स्ट टर्म का रेशियो यदि 10 है, जैसे ये 40 है और ये 400 होता, तब आपका सीरीज फैक्टर 10 टू द पावर के फॉर्म में आता है ना. यदि ये 10 टाइम्स के रेशियो में नहीं है तो आपका सीरीज फैक्टर कुछ भी आ सकता है. उसको आप कैलकुलेट करिए और उसके अकॉर्डिंग आप अपने मॉडल्स को फाइंड करिए. तो यहाँ पे देखो आपको सीरीज फैक्टर मिल जाएगा. सीरीज फैक्टर मिलते ही आप सारे मॉडल्स निकाल पाएंगे. फर्स्ट इज 40, देन 45 इंटू 5, 5 आपने कैलकुलेट कर लिया है, देन 40 इंटू 5 स्क्वायर एंड सो ऑन. इस तरह से आप इसे कर सकते हैं. ठीक है, तो काफी प्रैक्टिस हो गई हमारी सीरीज पर, सफिशियंट है ना. एक लास्ट क्वेश्चन और है आपके सामने. 11 स्पीड 72 से 720. अब देखो यहाँ पे 10 टाइम्स है, ये 72 है, ये 720 है, 10 टाइम्स. तो यहाँ पे सीरीज फैक्टर जो होगा वो 10 की पावर के फॉर्म में होगा, है ना. 11 स्पीड से तो आपका सीरीज फैक्टर 10 की पावर 1/10 हो जाएगा. बस इसके हिसाब से आप कैलकुलेट कर सकते हैं. फर्स्ट वैल्यू कितनी है 72, तो सेकंड वैल्यू कितनी हो जाएगी 72 इंटू 10 की पावर 1/10 एंड सो ऑन. इस तरह से करते चले जाइए. ठीक है, आगे बढ़ते हैं. ये कुछ डिजिग्नेशन के बारे में है ना. डिजिग्नेशन को हम नेक्स्ट क्लास में डिटेल में लेंगे, है ना. आप इसे छोड़ देते हैं. मटेरियल सिलेक्शन पे एक न्यूमेरिकल है, ये बाद में करेंगे हम, है ना. एक प्रॉब्लम है. हाँ जी, ये क्या चीज है बताएगा कोई. इस फिगर को देख के बताइए क्या शो कर रहा है. कोई भी एक्स बताएगी कि इन फिगर में क्या बताया गया है. एनीवन, देखो मोटा मोटा जो फेलियर ही होगा ना. फेलियर्स, थ्योरी ऑफ फेलियर्स है सर. थ्योरी ऑफ फेलियर्स है, वेरी गुड. ये कौन सी थ्योरी ऑफ फेलियर है, ये वाली थर्ड ग्राफ बताओ. स्टोरी का नाम बताओ, कौन सी थ्योरी ऑफ फेलियर है ये. देखो ये पहली वाली जो है वो तो मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस थ्योरी है, मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस थ्योरी है ना. अब देखो ये वाला जो पॉइंट है वो कितना रिप्रेजेंट कर रहा है, 200 और 400 के बीच में, यानी कि 300, है ना. तो मैं यहाँ पे क्या किया हुआ है, एस वाई टी को 300 फिक्स किया हुआ है ना. यील्ड स्ट्रेंथ हमने कितनी फिक्स कर रखी है, 300. तो देखो ये वाली जो लाइन है, ये जो वर्टिकल लाइन है, ये लाइन रिप्रेजेंट कर रही है सिग्मा 1 इक्वल टू एस वाई टी, है ना. देखो ये वाली वैल्यू 300 है, ये 300, ये माइनस 300, है ना. ये माइनस 300 है, ये 300 है. तो मैंने 300 एस वाई टी को 300 फिक्स किया है, तो सिग्मा 1 इज एस वाई 300, दिस इज अ वर्टिकल लाइन, एंड सिग्मा 1 इज माइनस 300, दिस इज अनदर वर्टिकल लाइन. सो फर्स्ट वर्टिकल लाइन, सेकंड वर्टिकल लाइन, देन सिग्मा 2 इक्वल टू 300 एंड सिग्मा 2 इक्वल टू माइनस 300, दीज आर टू हॉरिजॉन्टल लाइंस. तो इन चारों से मिलकर के ये जो रेक्टेंगल आपको मिला है, दिस इज द रेक्टेंगल, है ना. दिस रेक्टेंगल इज द सेफ रीजन. व्हाट इज दिस रेक्टेंगल, दिस इज द सेफ रीजन एज पर दी मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस थ्योरी. ठीक है, अब इस सेफ रीजन को मैंने दो पिंक लाइन से क्या कर दिया है, कट कर दिया है. सो दिस इज द फर्स्ट पिंक लाइन, दिस इज द सेकंड पिंक लाइन. सो लेट दिस इज द फर्स्ट पिंक लाइन. व्हाट इज द इक्वेशन ऑफ दिस पिंक लाइन, सिग्मा 1 माइनस सिग्मा 2
equal to SYT. What is the equation of this line? Sigma 1 minus sigma 2 equal to minus SYT. है ना, तो ये दोनों लाइंस मुझे किस कंसेप्ट से मिली हैं? ये मुझे मिली हैं मैक्सिमम शियर स्ट्रेस थ्योरी। ये जो सेकंड ग्राफ है ये मैक्सिमम शियर स्ट्रेस थ्योरी के कंसेप्ट को दिखा रहा है। इस थ्योरी में हमें दो एक्स्ट्रा लाइन मिलती हैं और वो दोनों लाइन इस रेक्टेंगुलर रीजन को कट कर देती हैं, तो इसका एरिया जो है वो रिड्यूस हो जाता है। इसका एरिया क्या हो जाता है? रिड्यूस हो जाता है। अब देखिए आप पहले के मुकाबले एरिया क्या हो गया? रिड्यूस हो गया, है ना। पहले एरिया रेक्टेंगल का ज्यादा था, रेक्टेंगल को हमने दो पिंक लाइन से कट कर दिया, तो कट करने के कारण हमारा एक तो ये ट्राइंगल बाहर हो गया और एक ये वाला ट्राइंगल बाहर हो गया, है ना, अपर ट्राइंगल एंड लोअर ट्राइंगल। तो जो एरिया है वो हमारा क्या हो गया? रिड्यूस हो गया। तो आप ये कह सकते हैं एरिया एज पर दी MSST इस थ्योरी के हिसाब से जो सेफ रीजन का एरिया है दैट एरिया इज लेस देन द एरिया ऑफ द MPST। ठीक है, ये बात समझ में आ रही है कि एरिया जो है MSST के अकॉर्डिंग जो एरिया है और MPST यानी कि प्रिंसिपल स्ट्रेस थ्योरी के अकॉर्डिंग जो एरिया है, उन दोनों में ये रिलेशन हो गया, दिस एरिया इज लेस देन द एरिया गिवन बाय द MPST, है ना। और जब आपको पता है कि एरिया रिड्यूस हो गया, एरिया कम हो गया, एरिया कम हो गया मतलब सेफ रीजन घट गया, सेफ रीजन घटने का मतलब सेफ स्ट्रेस कम हो गया, सेफ रीजन घटने का मतलब है सेफ स्ट्रेस कम हो गया। सेफ स्ट्रेस कम होने का मतलब है कंपोनेंट की डायमेंशन बढ़ गई। सो डायमेंशन एज पर MSST विल बी ग्रेटर देन डायमेंशन एज पर MPST। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है ना, कंसेप्ट हम पूछ लेते हैं कि भाई मान लो यदि आप MPST के अकॉर्डिंग कोई चीज डिजाइन कर रहे हैं, सपोज यू आर डिजाइनिंग ए शाफ्ट, कोई भी प्रोडक्ट ले लीजिए, और शाफ्ट की डायमेंशन मान लीजिए कि आपको 20 mm मिल रही है MPST के अकॉर्डिंग, और उसी को आज आप MSST से डिजाइन करेंगे, तो पक्की बात है कि आपको 20 की बजाय कुछ ज्यादा डायमेंशन मिलेगी। तो 20 पॉइंट समथिंग या 21 या 22, इट विल बी मोर देन 20 mm, है ना, 20 mm से ज्यादा होगी। जब डायमेंशन ज्यादा होगी तो वॉल्यूम ज्यादा होगा, मास ज्यादा होगा, वेट ज्यादा होगा, कॉस्ट ज्यादा होगी, है ना, कॉस्ट ट्रांसपोर्ट, वेट ज्यादा होगा तो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी ज्यादा होगी। तो ये सारी बातें कुल मिलाकर के कॉस्ट और रेवेन्यू से लिंक होती है। तो एज ए डिजाइनर ये बहुत ज्यादा अच्छी तरह समझना जरूरी है कि कौन सी थ्योरी का सेफ रीजन हमें कहां पर क्या एडवांटेज देने वाला है। ठीक है, तो ये बात पक्की तरह से जान लीजिए कि इफ द एरिया इज मोर देन डायमेंशन विल बी लेस, है ना, एंड वाइस वर्सा। तो ये दूसरी थ्योरी की बात हो गई। अब हम आ रहे हैं तीसरी थ्योरी पर, है ना। ये जो डायग्राम आप देख रहे हैं पैरेललोग्राम टाइप का दिख रहा है, क्या दिख रहा है? ये एरिया पे ध्यान दीजिए आप, क्या दिख रहा है आपको? पैरेललोग्राम दिख रहा है। तो ये जो पैरेललोग्राम है ये आपको कौन सी थ्योरी से मिला है? तो ये पैरेललोग्राम आपको मिलता है मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेन थ्योरी से मिलता है, मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेन थ्योरी। ठीक है, स्ट्रेन थ्योरी में ये आपको पैरेललोग्राम मिलता है, और बेसिकली ये पैरेललोग्राम भी एक स्पेशल टाइप का पैरेललोग्राम है, है ना। पैरेललोग्राम भी कई जैसे रोम्बस, है ना, रोम्बस क्या होता है? वो भी एक पैरेललोग्राम ही होता है, लेकिन रोम्बस के डायगोनल क्या होते हैं? आपस में परपेंडिकुलर होते हैं। तो रोम्बस इज ए स्पेशल टाइप ऑफ पैरेललोग्राम व्हिच डायगोनल्स आर परपेंडिकुलर। तो यदि आप इस पैरेललोग्राम के डायगोनल्स को ज्वाइन करेंगे, सो लेट दिस इज द फर्स्ट डायगोनल, दिस इज द सेकंड डायगोनल, तो इन दोनों के बीच में आपको 90 डिग्री का एंगल मिलने वाला मिलता है। तो मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेन थ्योरी में जो भी हमें स्ट्रेट लाइंस मिलती है, है ना, मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेन थ्योरी के अकॉर्डिंग जो भी हमें स्ट्रेट लाइंस मिलती हैं, तो हमें चार स्ट्रेट लाइंस मिलती हैं, है ना, चार स्ट्रेट लाइंस मिलती हैं। कैसे मिलती हैं वो चार स्ट्रेट लाइंस? देखो मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेन थ्योरी क्या कहती है? वो ये कहती है कि यदि अंडर कोई भी मैकेनिकल कंपोनेंट बाईएक्साइल या ट्राईएक्साइल स्ट्रेसेस में है, उसकी लोडिंग कंडीशन बाईएक्साइल है या ट्राईएक्साइल है, तो अभी हम बाईएक्साइल का केस ले लेता हूँ। मान लीजिए कोई मैकेनिकल कंपोनेंट है, इस पर एक डायरेक्शन में मान लीजिए सिग्मा एक्स लग रहा है, दूसरी डायरेक्शन में सिग्मा वाई लग रहा है, तो ये बाईएक्साइल कंडीशन हो गई। ठीक है, यदि वो इस तरह की बाईएक्साइल कंडीशन में है तो उसके पास एक प्रिंसिपल स्ट्रेस सिग्मा वन होगा, दूसरा प्रिंसिपल स्ट्रेस सिग्मा टू होगा प्रिंसिपल प्लेन्स पर। तो ये दो स्ट्रेस जो होंगे सिग्मा वन और सिग्मा टू, तो इन दोनों में से कोई एक स्ट्रेस बड़ा होगा। तो सिग्मा वन यदि सिग्मा टू से बड़ा होगा
तो सिग्मा वन को कंपेयर कर देते हैं एस वाई टी के साथ, कौन सी थ्योरी में? मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस थ्योरी में। मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस थ्योरी में हम सिग्मा वन को एस वाई टी से कंपेयर कर देते हैं। यदि सिग्मा टू बड़ा होता है तो सिग्मा टू को एस वाई टी से कंपेयर कर देते हैं, ठीक है। अब इस वाली थ्योरी में हम प्रिंसिपल स्ट्रेस को कंपेयर करते हैं, दूसरी वाली थ्योरी में हम शियर स्ट्रेस को कंपेयर करते हैं, तीसरी वाली थ्योरी में हम प्रिंसिपल स्ट्रेन को कंपेयर करते हैं, ठीक है। अब स्ट्रेन क्या होगी? तो स्ट्रेन होगी एप्सिलॉन वन और एप्सिलॉन टू। तो एप्सिलॉन वन जो स्ट्रेन है वो सिग्मा वन की वजह से आपको लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन आएगी, सो दैट इज सिग्मा वन बाई यंग्स मॉडुलस, और सिग्मा टू की वजह से आपको लिटरल स्ट्रेन आएगी। तो लिटरल स्ट्रेन क्या होती है? न्यू टाइम सिग्मा टू डिवाइडेड बाई ई विद ए नेगेटिव साइन। तो ये आपकी क्या हो जाएगी? प्रिंसिपल स्ट्रेन हो जाएगी, एंड दिस प्रिंसिपल स्ट्रेन शुड बी कंपेयर्ड विद द यील्ड पॉइंट। दिस प्रिंसिपल स्ट्रेन शुड बी कंपेयर्ड विद द यील्ड पॉइंट, और यील्ड पॉइंट पे स्ट्रेस कितना होता है? एस वाई टी। उसको यंग्स मॉडुलस से डिवाइड करें तो क्या बन गया? ये हो गया एप्सिलॉन वाई टी। सो एप्सिलॉन वाई टी इज द यील्ड स्ट्रेन एट द यील्ड पॉइंट। सो व्हेन वी कंपेयर दिस स्ट्रेन प्रिंसिपल स्ट्रेन विद द यील्ड पॉइंट स्ट्रेन, so epsilon 1 should be less than equal to epsilon yt, then our product is safe. If it is less than, if it is greater than, then the it is a case of failure. So epsilon 1 is sigma 1 minus nu sigma 2 divided by e. So sigma 1 minus nu sigma 2 divided by e will be given by s yt divided by e. dono ki value put kar di hai, maine kuch nahi kiya hai. epsilon 1 ki ye value hai, wo maine yahan likh di hai, और एप्सिलॉन वाई टी की ये वैल्यू है। अब इन दोनों में ई और ई कैंसिल आउट हो गया, तो आपको क्या मिला? सिग्मा वन माइनस न्यू सिग्मा टू, सिग्मा वन माइनस न्यू सिग्मा टू इक्वल टू एस वाई टी। तो ये जो स्ट्रेट लाइन है, अब ये जो ब्लू कलर की स्ट्रेट लाइन पे ध्यान दो, ये पहली वाली जो स्ट्रेट लाइन है वो इसको रिप्रेजेंट करती है जो अभी हमने निकाला है, सिग्मा वन माइनस न्यू सिग्मा टू, सिग्मा वन माइनस न्यू सिग्मा टू इक्वल टू एस वाई टी। तो ये फर्स्ट स्टेट लाइन है। इसी तरह से दूसरी स्टेट लाइन में इसी तरह की इक्वेशन मिलेगी, सिग्मा वन माइनस न्यू सिग्मा टू इक्वल टू माइनस एस वाई टी, एक तरफ प्लस एस वाई टी, एक तरफ माइनस एस वाई टी। फिर ये जो थर्ड स्टेट लाइन है और फोर्थ स्टेट लाइन है, इनकी भी इक्वेशन ऐसी होती है, बस सिग्मा वन और सिग्मा टू इंटरचेंज हो जाते हैं, है ना। तो सिग्मा टू माइनस सिग्मा वन इज एस वाई टी, एंड सिग्मा टू माइनस सिग्मा वन इज माइनस एस वाई टी। तो चार इक्वेशन लाइन मिल गई, और ये चारों लाइन मिलकर ये जो एरिया बनाती हैं, ये एरिया सेफ रीजन कहलाता है, ठीक है। तो ये थर्ड जो है मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेन को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। टाइम हो चुका है हमारा, और बाकी अभी जो तीन थ्योरी बाकी हैं उनको हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे, और इन थ्योरी ऑफ फेलियर्स के बेस पे हम गेट में आए हुए न्यूमेरिकल्स सॉल्व करेंगे, है ना। लास्ट गेट में जो क्वेश्चंस आए होंगे 2002 से लेके 2018 का, टोटल जितने भी क्वेश्चंस आए होंगे और मशीन डिजाइन में फेलर थ्योरीज पर, वो सभी क्वेश्चंस हम लोग नेक्स्ट क्लास में न्यूमेरिकल से, थोड़ी सी थ्योरी समझ के शुरू में 10 मिनट, देन वी विल गो फॉर द न्यूमेरिकल्स, ओके। सो मेरी तरफ से आज इतना ही, कोई आपकी क्वेरी है तो प्लीज अनम्यूट योर माइक एंड आस्क, अदरवाइज आई विल एंड द क्लास। तो मैं अभी स्टॉप शेयर कर रहा हूँ आपका, इफ यू हैव एनी क्वेरी प्लीज अनम्यूट योर माइक एंड आस्क। और यदि कोई क्वेरी नहीं है देन प्लीज से नो, है ना। हाँ जी आदित्य राज, कोई क्वेरी तो नहीं है? नहीं है तो मना करिए, फिर मैं एंड करता हूँ क्लास को। नो सर, क्लियर है सर। ओके, थैंक यू वेरी मच, थैंक्स फॉर लिसनिंग।